अगली खबर है मऊ जिले से, जहां सराय लखनसी थाने में समाधान दिवस मनाया गया। खबर को विस्तार से जानेंगे, लेकिन उससे पहले लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। हेल्प इंडिया ट्रैवल के क्षेत्र में अनोखा खोज, जल्द बनाएगा करोड़पति, जो दिलाएगा 4 प्रकार के लाभ: रेफरल इनकम, एक्टिवेट इनकम, राइड इनकम, ऑटो ग्रोथ इनकम। तुरंत जुड़े, सोचेंगे तो पछताएंगे। अधिक जानकारी के लिए व्हाट्सएप करें 9795659565। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। खबर है उत्तर प्रदेश के मऊ जिले से, जहां 8 जुलाई को सराय लखनसी थाने में समाधान दिवस मनाया गया, जिसमें मुख्य रूप से एक एसपी महेश सिंह, अन्य सीओ सिटी धनंजय मिश्रा, मऊ सदर तहसील के उप जिलाधिकारी आनंद कनौजिया मौके पर मौजूद रहे। वहीं पर मीडिया से बात करते हुए सीओ सिटी धनंजय मिश्रा ने बताया कि कुल 10 आवेदन प्राप्त हुए, जिसमें एक का तुरंत मौके पर निस्तारण कर दिया गया, बाकी का जल्द से जल्द निस्तारण कर दिया जाएगा। देखिए मऊ से डिस्ट्रिक्ट इंचार्ज देवांचन गौतम की रिपोर्ट। आज थाना समाधान दिवस है सराय लखनसी में। अभी तक कुल 9 प्रार्थना पत्र मिले हैं, एक का निस्तारण हो चुका है। बाकी के संबंध में राजस्व और पुलिस की संयुक्त टीमें गठित कर दी गई हैं, जो 2 बजे के बाद मौकों पे जाएंगे, उनको विजिट करेंगे और उनका विधिक रूप से निस्तारण किया जाएगा। सर, सावन का सोमवार आ रहा है और सुरक्षा के क्या रखे गए इंतजाम मंदिरों में? सावन के दृष्टिकोण से जनपद स्तर से ही सारे महत्वपूर्ण मंदिरों, चौराहों और महत्वपूर्ण स्थानों पर ड्यूटी लगी हुई है और हमारे समझ से रविवार की शाम से ही ड्यूटियां प्रारंभ हो गई हैं। बाकी उस संबंध में और आवश्यक जो कार्रवाई है वो की जा चुकी है। सर, मंदिरों में काफी भीड़ रहती है, महिलाएं बड़ी डरती हैं, कहीं घटना हो जाए, उसके लिए खास ध्यान महिला। हर मंदिर पे जहाँ भीड़ भाड़ रहने वाले मंदिर हैं, जहाँ अधिक संख्या में लोग श्रद्धालु जाते हैं, वहाँ महिला पुलिस आवश्यकता अनुसार महिला उप निरीक्षक, महिला थाना अध्यक्ष ये विजिट करते रहेंगे और वहाँ रहेंगे, परमानेंट ड्यूटी भी रहेगी और वो सकुशल संपन्न कराएंगे कार्यक्रम को।